अस्सलामुअलैकुम जी, फूड सीक्रेट्स में साले खुशामदीद। कैसे हो जी आप सब लोग? उम्मीद है जी अल्लाह के फजल से ठीक होंगे, खुशहाल होंगे, मज़े में होंगे। जी, तो आज हम बड़े मज़ेदार किस्म के पोटैटो नगेट्स बनाने वाले हैं। चिकन नगेट्स आपने सुना ही होगा, बनाए भी होंगे, लेकिन ये वाले जो पोटैटो नगेट्स हैं, इसका अपना ये एक आला मेयार है और आला टेस्ट के मालिक हैं। तो जी, इसके लिए हमें यहाँ पे 3 अदद बड़े साइज़ के आलू चाहिए हैं, जिसको हमने बॉयल करके रख लिया हुआ है। इसको हम मैश कर लेंगे। अच्छा, जो पोटैटोज़ हैं इनको हमने जो है 100% बॉयल नहीं करना, 80% बॉयल करना है कि क्योंकि अगर हम इसको ज़्यादा बॉयल कर लेंगे तो फिर ये पानी छोड़ देंगे और अच्छे से मैश भी नहीं हो पाएँगे और अच्छे से इसकी बॉन्डिंग भी नहीं हो पाएगी। तो इस वजह से आपने इसको जो है ना वो ज़्यादा बॉयल नहीं करना, 80% बॉयल करना है। उसके बाद फिर स्पाइसेस ऐड करते हैं। स्पाइसेस में मेरे पास यहाँ पे 1 टीस्पून सॉल्ट है वो ऐड करेंगे, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स है। उसके बाद ये 1 टीस्पून पेपरिका पाउडर ये ऐड कर देंगे। 1 टीस्पून यहाँ पे मैं ओरिगैनो ऐड कर रही हूँ। 1 टीस्पून चिकन पाउडर ऐड होगा। यहाँ पे 1 टीस्पून ही रेड चिली पाउडर ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर ऐड कर देंगे और उसके बाद यहाँ मेरे पास 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर है, ये ऐड करेंगे और इसको जो है ना वो अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। इसके अलावा या इसकी जगह पे कोई चीज़ जो है ना वो ऐड नहीं होनी, बस ये कॉर्नफ्लोर ही हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। तो जी मिक्स हो चुका है, अब हम क्या करेंगे कि हाथ में थोड़ा-सा जो है वो ऑयल लगा लेंगे और जिस साइज़ का हमने जो है वो नगेट बनाना है उस साइज़ के हमने जो है ना इसकी आलू लेने हैं और उसके जो है ना उसको नगेट्स की शेप दे देनी है। बड़ा ईज़ी से जो है ना ये बन जाते हैं, जल्दी-जल्दी से ये बना के रख लेते हैं। तो जी ये सब जो हमने रेडी करके यहाँ पे रख लिया है, उसके बाद इसकी जो ऊपर कोटिंग करनी है उसके लिए हमारे पास यहाँ पे 1 अदद बीट किया हुआ अंडा है और साथ हमारे पास ब्रेड क्रम्स हैं। तो जी वही इसमें जो है ना वो प्रोसेस होगा इसके साथ कि सबसे पहले हम इसको एग में डिप करेंगे, उसके बाद एक कोटिंग जो हम इसकी ब्रेड क्रम्स की लगा देंगे और इस तरीके से रेडी करके हम साइड पे रखते जाएँगे और फिर इसको इकट्ठे फ्राई कर लेंगे। तो जी ये हमने जो है ना इसकी कोटिंग शूटिंग करके रख ली है। आप इसको इस पॉइंट पे जो है वो फ्रीज़ भी कर सकते हैं। और अब हम इसको जो है ना फ्राई कर लेते हैं। ऑयल हमारा जो है ना वो गरम अच्छे से हो चुका है। इसमें ऐड करते जाएँगे और फिर जब हम ऐड कर देंगे तो इसको मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। इसको वैसे थोड़ा-सा ब्राउन होते हुए जो है ना वो टाइम लगेगा। हमने ज़्यादा जो तेज़ फ्लेम करके इसको नहीं पकाना क्योंकि वो जल सकते हैं। मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकाएँगे तकरीबन 5 टू 6 मिनट्स के लिए और फिर बड़ा खूबसूरत सा इस पे जो है ना वो कलर आ जाएगा। साइड चेंज करते जाएँगे इसकी और फिर जब ये रेड सा कलर आ जाएगा, थोड़े-से क्रिस्पी हो जाएँगे, तो फिर हम इसको उतार लेंगे। तो ये देखिए जी बड़ा इसका जो है ना वो खूबसूरत सा कलर आ चुका है। तो अब हम इसको जो है ना वो निकाल लेते हैं और इसको सर्व करते हैं। तो ये जी बड़े मज़ेदार किस्म के हमारे जो पोटैटो नगेट्स हैं वो बन के रेडी हो गए हैं। आप इसको बना के जो है मेहमानों को सर्व भी कर सकते हैं। तो जी आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके लाज़मी बताइएगा। लाइक कर दीजिएगा, अगर दिल करे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह ने के बाद।